हेलो, गुड आफ्टरनून SY बीकॉम स्टूडेंट। हेलो, गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून। शैल वी स्टार्ट? यस मैम। ओके, सो यस्टरडे आवर फर्स्ट यूनिट वाज ओवर, फर्स्ट मॉड्यूल। ओके, टुडे आई विल सेंड द पीपीटी and make sure that whatever you get the information or whatever you get the notes, you have to write. Otherwise, there is no fixed timetable for examination, whether it will be the offline or online. So till that, whatever the teachers have taught you till, you have to write it down according to my point of view. Otherwise, you will not store each and everything in the mobile. It is an electronic device. Something may be wrong happen to it. Am I right? Yes, ma'am. Yes or no? Okay. So you have to make your own notes. The notes will be sent to you. Just you have to write them. Okay. Today I am going to start the second unit dealing with environment concern. Unit number 2. Okay. The most probably that you have written. That most probably the students have written the concept and the disaster. Okay, the project on the disaster. At least you will have that little bit information about that. Am I right or not? If you have written, then you have you know about it. You know about that or not? Huh? Yes. Okay, so shall we start? Here you can see the concept of disaster. The India. India is a subcontinent is susceptible to different types and natural disaster owing to unique and climatic characteristics. The occurrence of disaster along with losses over the years has been increasing on the larger population being vulnerable to natural disaster. Disaster refers to the data which cannot be recovered. The word disaster came from the English language in 16th century through the French word disaster. So whenever we are talking about the disaster, at that time this word, this term came in 16th century from the English language, and the French word of disasters means disaster. And disaster means what? In short, we can say that the things which will not be recovered, the things will not be we get again as it is. Okay. So यहाँ पे जैसे हमने यहाँ पे लिखा हुआ है कि India is a subcontinent. As we know that India is a subcontinent and different types of subcontinents, because that in every state that they have the different atmosphere, different areas, large area, small area, according to that, and the natural disaster occurs. Okay, so natural disaster also depend on the unique and climatic characteristics. Okay, whenever the natural disaster occurs, that the things will not be recovered, the things will not be get again. So do you understand this point? Do you understand this point properly? Yes. Okay. अभी meaning देखते हैं. Disaster is a sudden, calamitous event bringing the great damages, loss and destruction and devastation to the life and property. Whenever the disaster occurs, the life and property will be destroyed. Okay, and that there will be no small damage, there will be the large damage or the great damage, loss and destructions and devastations. The damage caused by the disaster is immeasurable. The things which we can count, it called measurable, but the things which cannot be we count, it is called immeasurable, and varies with the geographical location. Means once again it is related to the depend on the climatic situation. Then types of the earth surface, degree of the vulnerability. The this influence the mental, social, economic, political, and cultural state of affected area.
So whenever the disaster occurs, it affects its effect on social life, scene is on social life, psychological life, psychological effect we can say that, economical effect we can say that, political effect we can say that, and cultural effect we can see that. Generally, disaster affect following the effects. First point, it completely disturb the normal day to day life. Okay, कि जब भी भूकंप या फ्लड आता है, okay, तो जिसकी वजह से हम मूवी में भी देखते हैं या जब हम उसके बारे में सुनते हैं कि आज यहाँ पे भूकंप आया था या उसके झटके महसूस हुए, तो हमें ये दिखाई पड़ता है कि जो हमारा डेली लाइफ है, हमारा जो नॉर्मल लाइफ होता है, वो कैसे हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है, वो कैसे हो जाता है, कैसे हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है. यस और नो, यस और नो, यस और नो, विल यू आंसर? इफ यू आंसर मी देन आई विल गो अहेड एंड अहेड, इफ यू डोंट आंसर आई विल स्टॉप देन. Okay, so once again we will see that it negatively influences the emergency system. Okay, in that particular situation, we do not get that emergency service or emergency system we cannot see. अगर यहाँ पे for example building गिर गई है, तो कोई जगह building गिर गई है, तो उसके तुरंत हमको उसकी जो सिस्टम होती है कि इमरजेंसी हेल्प वहाँ पे मिलनी चाहिए, हाँ, तो पुलिस वगैरह है या मेडिकल हेल्प है, वो हमको थोड़ी देर के बाद दिखा देगी, लेकिन उसका जो रिकवरमेंट है या उसको बिल्डिंग को फिर से रीएस्टेब्लिश करना है, तो उसमें कैसे लगेगा, टाइम कैसे लगेगा, ज्यादा लगेगा या कम लगेगा, टाइम कैसे लगेगा, टाइम कैसे लगेगा, ज्यादा लगेगा. ओके, normal needs and processes like shelter, health are affected and deteriorate depending on the intensity and the security of the disaster. कि जैसे medical facility और shelters, ये जो facility है तो वो किस पे depend रहती है, कि उसकी intensity कितनी है और उसमें कितने लोग secure हैं और insecure हैं. तो for example जैसे बहुत बार हम news में देखते हैं कि कहीं पे for example आग लग गई है, तो वहाँ पे आग लगने की जब बिल्डिंग में आग लगती है, तो फायर ब्रिगेड कितना डिस्टेंस है वहाँ से, फायर ब्रिगेड का कितना डिस्टेंस है, तो ट्रैफिक वगैरह कितना है, कितनी फैसिलिटी आपको फास्ट प्रोवाइड होती है या नहीं होती है, उसमें कितने लोग सिक्योर हैं या इनसिक्योर हैं, तो आधा जब वो टाइम वो लेते हैं कि फायर ब्रिगेड आने वाले तक होता है, जब वो आते हैं तब तक तो आधा थोड़ा सा या बहुत ज़्यादा नुकसान भी हो गया होता है. So it may also be termed as a serious disruption of the functioning of the society. So it disturbs the function of the society, causing widespread human, material or environment losses which exceed the ability of affected society to cope using its own resources. Okay, so as we know that as a human being from the past, till the recent time, the human being is using his intelligence and exploiting the natural resources. And because of some his action or because of his some activity, that it will be going to disturb him or it will be returned to him. Whatever he does, it returns to him. So sometimes it happens in the form of disaster. Do you understand? Sometimes it happens in the form of disaster. Do you understand? Yes. Okay. यहाँ पे देखिए, next point, next slide. Thus, it causing the widespread human, material and environment losses, which exceed the ability of affected society to cope is using own resources. तो main features कौन से हैं disaster के? तो अनप्रिडिक्टेबिलिटी, अनफेमिलियरिटी, स्पीड, अर्जेंसी, अनसर्टेनिटी एंड थ्रेट. ओके, अनप्रिडिक्टेबिलिटी, वी कांट इमेजिन कि कितने स्पीड से आएगा या कैसा होगा, वी कांट इमेजिन. अनफेमिलियरिटी, जल्दी से हमको पता नहीं चलता है कि फॉर एग्जाम्पल वी कांट कम टू नो दैट. देन स्पीड, वी कांट कम टू नो द स्पीड ऑफ दैट पर्टिकुलर, हाँ, दैट व्हेनेवर द डाटा विल बी गिवन टू यू,
At that time, we come to know that the speed and familiarity and predictability of that particular occurrence. Then urgency and uncertainty. It is uncertain. It will come anytime. Okay. We also experience the same thing in the June, on the 3rd June. Am I right, Dapolikar? Am I right? Yes, ma'am. Okay. We had that most of the people have losses, houses, everything, that property and that whatever they have, that for example Kelchi. Okay, so Kelchi mein jitne bhi log hai, to Kelchi mein ya kuch area mein, Murur mein, Hirne mein itna sara nuksan hua ke wo nuksan bharpai nahi kar sakte hain. Uska jo recoverment hota hai, usko recover karne ke liye thoda sa hi bahut zyada time lagta hai. Uska experience abhi humne 3 June ko kiya. Am I right? Yes. Okay. Yes, ma'am. Next point is, abhi tabs dekhiye. Can you see the slide properly? Can you see the slide properly? Yes. Okay. Okay. The natural disaster are divided into 5 groups. Look at here. Geophysical, biological, meteorological, hydrological, and climatological. So geophysical उसमें कौन से आते हैं? अर्थक्वेक, वोल्केनो, लैंडस्लाइड एंड रॉक फॉल. और बायोलॉजिकल में कितने आते हैं? एपिडेमिक, इंफेक्शियस डिजीज, क्या यहाँ पे इंसेक्ट बाइट. देन नेक्स्ट पॉइंट इज मीटेरियोलॉजिकल, तो उसमें आता है लोकल स्टॉर्म. Then extrapolarical, cyclones and tornadoes. Okay. Hydrological में आते हैं tsunami, flood, hailstorm, landslide wet, rockfall wet. And climatological में आते हैं heat wave, cold wave, drought and forest fire. Okay. That there are main 3 types of disaster: natural, man-made and hybrid disaster. In our book, that 3 types are given, but in natural disaster there are 5 types. Okay, 5 divisions: the geophysical, biological, meteorological, hydrological and climatological. So do you understand this point properly? Whenever you get the notes, at that time you will see this slide properly. Jaan lijiye, notes aapko milne wale hain, aapko khud likhna hai. आपके एग्जाम का कुछ फिक्स नहीं है कैसे होगी. तो अभी जो एंजॉय कर रहे हैं, तो ये सब कुछ बहुत भारी पड़ने वाला है, क्योंकि एसवाई के बच्चे ज्यादा होते ही नहीं. तो बच्चों में से 12 जन, 18 जन, 20-22 जन होते हैं. जो बच्चे अटेंड नहीं कर रहे लेक्चर, अभी घूम रहे हैं, तो अभी सबके क्या बोल सकते हैं. अभी सबको पता चलेगा जब एग्जाम आएगी. तो यहाँ पे देखिए, वो डिजास्टर का दूसरा मैंने एक पीक लिया है. तो नेचुरल में कितना आता है, मेन मेड में कितना आता है. तो नेचुरल का हमने बात किया है ड्रॉट, वोल्केनो, सुनामी, साइक्लोन, फ्लड, अर्थक्वेक, लैंडस्लाइड, ओके, एवलेंचेस एंड थंडर एंड लाइटनिंग. अभी मेन मेड में कितना आता है, फायर, बिल्डिंग कॉलेप्स, इंडस्ट्रियल हैजर्ड, ट्रांसपोर्ट एक्सीडेंट, स्टॉर्म प्रेड, रायट एंड टेररिस्ट अटैक. तो ये मैनमेड में आता है. ओके, सी द नेक्स्ट स्लाइड. कैन यू सी, यू हैव प्रिपेयर द प्रोजेक्ट, एटलीस्ट यू हैव द लिटिल बिट नॉलेज और यू हैव द लिटिल बिट इंफॉर्मेशन अबाउट दैट डिजास्टर. कैन यू सी इट प्रॉपरली? यस मैम. यस मैम. नेक्स्ट पॉइंट, नेचुरल डिजास्टर इज अ मेजर एडवर्स इवेंट resulting from the natural process of the earth. Okay, so natural disaster is related to the natural event, and natural event is related to the natural process of the earth. Natural process of the earth, for example flood. Okay, then hurricanes, tornadoes, volcanic eruptions, earthquake, tsunami, storms and other geological processes called natural disaster. That can cause the loss of life and damage property. So here that natural disaster names are given: flood,
hurricanes, tornadoes, and volcanic eruption. So this kind of that natural disaster are seen. Okay, and typical some economic damage in its way. The severity of depends on the affected population's resilience and also on the infrastructure available. Okay, so whenever this natural disaster occurs, it depends on that population's affected or population's ability to recover and also on the infrastructure of available Okay, so यहाँ पे क्या बताया गया है कि जितना नेचुरल डिजास्टर होता है वो नेचर से जुड़ा होता है और नेचर जो जुड़ा होता है वो प्रोसेस ऑफ अर्थ से जुड़ा होता है. तो जैसे फ्लड आता है, हाँ, वॉल्केनिक इरप्शन होता है, अर्थक्वेक होता है, सुनामी होता है, स्टॉर्म्स आते हैं, ह्यूरिकेन्स आते हैं. तो ये सब कभी इफेक्ट हमको ज्यादा दिखाई देते कि फॉर एग्जाम्पल छोटा सा गाँव होगा तो वहाँ पे इफेक्ट कम दिखाई देगी, लेकिन पॉपुलेशन ज्यादा है, गांव में शहर वगैरह होगा तो उसमें इम्पैक्ट कैसे दिखाई देगी, उसमें इम्पैक्ट कैसे दिखाई देगी, बहुत ज्यादा दिखाई देगी, वो पॉपुलेशन पे डिपेंड है. ओके, अभी यहाँ पे देखिए, देन एडवर्स इवेंट विल नॉट रेज सॉरी देन एडवर्स इवेंट विल नॉट राइज टू द लेवल ऑफ डिजास्टर इफ इट अकर्स विदाउट vulnerable population. Okay, so adverse event means कभी कभी हमको वो महसूस हो जाता है कि ऐसा होने वाला है या नहीं होने वाला है, लेकिन जो population है, हाँ, कि without vulnerable population उसकी वजह से नहीं हो सकता है. जहाँ पे population है वहीं पे होगा ऐसा नहीं बता सकते, या population नहीं है तो वहाँ पे नहीं होगा ऐसा भी नहीं बता सकते. Do you understand? Yes, ma'am. Yes, or no? Yes. What is the meaning of vulnerability? Vulnerable. What is the meaning of vulnerable? मतलब क्या उसका? Vulnerable का मतलब क्या? Vulnerable का मतलब क्या? अगर आप ये देख रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए vulnerable का मतलब क्या? क्या है उसका मतलब? इन वल्नरेबल एरिया हाउएवर सच ड्यूरिंग द 2015 अर्थक्वेक कैन हैव डिजास्ट्रस कॉन्सिक्वेंसेस एंड लीव लास्टिंग डैमेज व्हिच कैन रिक्वायर इयर्स टू रिपेयर. ओके, 2015 में जो भूकंप हुआ था, अभी ये पर्टिकुलर प्लेस का यहाँ पे नाम नहीं दिया है, वल्नरेबल मीन्स डैमेज, दैट कि जो एरिया में हुआ था, अर्थक्वेक हुआ था, भूकंप आया था, तो उसको रिपेयरमेंट करते करते बहुत साल लग गए कि उसका रिपेयरमेंट जल्दी से नहीं हुआ है, अभी भी नहीं हुआ है, शायद उसका प्लेस का नाम यहाँ पे नहीं दिया है. सो डू यू अंडरस्टैंड दिस पॉइंट प्रॉपरली? डू यू अंडरस्टैंड? ओके, आगे का पॉइंट देखिए. Man-made disasters have the element of human intent and negligence and error involving the failure of man-made system as opposed to the natural disaster from natural hazards. कि जितना नुकसान हम लोग पहुंचाते हैं नेचर को, उतना ज्यादा नुकसान कोई भी बींग या एनिमल्स या कोई भी पहुंचाता नहीं है, क्योंकि हम अपने दिमाग का इस्तेमाल ज्यादा करते हैं, तो उसकी वजह से ज्यादा जितना एक्सप्लोइट हो सके उतना हम नेचर को एक्सप्लोइट करते हैं. सच मैन मेड डिजास्टर आर क्राइम, एरिजन एंड सिविल डिस्टॉर्शन, टेररिज्म, बायोलॉजिकल केमिकल थ्रेट, साइबर अटैक्स एक्सेट्रा. तो मैन मेड डिजास्टर में कौन से डिजास्टर आते हैं, तो सब कौन से टाइप्स आते थे आपको यहाँ पे दिया गया है. तो ये एक क्राइम है, मैन मेड डिजास्टर एक क्राइम है. ओके, द सिविल डिस्टॉर्शन मीन सिविल डिस हम क्या बोलते हैं, सिविल डिस्टर्बेंस, कि जो होना नहीं होना चाहिए वैसे घटनाएं घटती है. कि फॉर एग्जाम्पल टेररिज्म होता है तो उसमें बम फेंके जाते हैं, या
जो वेपन्स इस्तेमाल किए जाते हैं जिससे किसी का भी भला होने वाला नहीं, नहीं वो जो टेररिस्ट है उसका भी नहीं, और जो उसको वो जो टेररिस्ट है जो उसको नुकसान करने वाला उसका भी नहीं होने वाला है, उसका कुछ अच्छा नहीं होने वाला। तो उसकी वजह से जो इम्पैक्ट दिखाई देती है तो ज़्यादा से ज़्यादा मैन मेड डिजास्टर उसको हम कहते हैं। तो पहला है टेररिज्म, फिर वॉर, युद्ध में भी, युद्ध होगा तो किसी का भला नहीं होगा, वहाँ पे भी मरने वाले है, यहाँ पे भी मरने वाले लोग। देन बायोलॉजिकल एंड केमिकल थ्रेट, कि जो इसमें केमिकल इस्तेमाल किया जाता है तो उसके इम्पैक्ट ज़्यादातर हमको दिखाई देती है। फॉर एग्जाम्पल हिरोशिमा एंड नागासाकी, ये आपको पता होगा, ये नाम सुने होंगे शायद आपने, सुने कि नहीं सुने? Yes, ma'am. हाँ, तो हिरोशिमा और नागासाकी में जब भी उस टाइम कितने बहुत साल पहले जब बम फेंके गए थे तो उसकी जो जनरेशन है तो उसकी इम्पैक्ट, जो केमिकल की इम्पैक्ट सालों तक उनको वहाँ पे दिखाई देती है, कि जो आने वाली जो जनरेशन है तो वो भी हैंडीकैप विद द बेबी बॉर्न्स विद द डिसेबिलिटी, ऐसा हमको इम्पैक्ट हमको दिखाई देती है। ओके, देन साइबर अटैक्स एक्सेट्रा, द ह्यूमन मेड डिजास्टर इज रिजल्टिंग फ्रॉम मैन मेड हैजर्ड्स एज अपोज टू द नेचुरल डिजास्टर। तो जैसे हमें सबको पता है कि हमारी जो कैपेसिटी है उसनी कैपेसिटी में हमको रहना चाहिए, फिर भी इंसान अपने कैपेसिटी बाहर जाके हमेशा नेचर के साथ उसके अपोज में जाता है, तो उसकी वजह से उसको भुगतना पड़ता है। इट मीन्स दैट डिजास्टर एंड इमरजेंसी सिचुएशन दैट रिजल्ट इन पॉपुलेशन कैजुअलिटीज एंड लॉस ऑफ प्रॉपर्टी, लॉस ऑफ बेसिक सर्विसेज एंड मीन्स ऑफ लाइवलीहुड एज द रिजल्ट ऑफ वॉर एंड सिविल स्ट्राइक। ओके, तो इसकी वजह से क्या होता है कि जितना डिजास्टर होता है, मैनमेड डिजास्टर होता है, तो उसकी वजह से जो इमरजेंसी जो सिचुएशन होते हैं, जो डेली सिचुएशन, वो कन्वर्ट इनटू द स्ट्रगलिंग सिचुएशन। उसकी वजह से क्या होता है कि लॉस ऑफ प्रॉपर्टी हो जाती है, बेसिक सर्विस खत्म हो जाती है, खाने पीने की प्रॉब्लम हो जाती है, शेल्टर नहीं मिलता है, मेडिकल इमरजेंसी नहीं मिलता है, मेडिकल फैसिलिटीज नहीं मिलती है। तो फॉर एग्जाम्पल अभी का जो मैं आपको एक रिसेंट एग्जाम्पल दूँ कि जो चाइना ने ये वायरस बनाया है चमगादड़ से, ठीक है, चमगादड़ से उसने जो ये वायरस बनाया है, तो उसकी वजह से क्या हो रहा है, लाखों लोग मर रहे हैं कि नहीं मर रहे, लाखों लोग मर रहे हैं कि नहीं मर रहे दुनिया भर में, यस और नो? यस और नो? अभी हम ये क्या बताएंगे उसको, डिजास्टर ही बताएंगे ना, अकॉर्डिंग टू माई पॉइंट ऑफ व्यू हम क्या बताएंगे उसको, COVID-19 को क्या बताएंगे? वो किसने पैदा किया? इंसान ने पैदा किया, इंसान की एक्टिविटीज के एक्टिविटीज से वजह से सबको नुकसान हुआ, एनवायरमेंट को नुकसान हुआ, लॉस ऑफ प्रॉपर्टी, लॉस ऑफ पॉपुलेशन कैजुअलिटी, बेसिक सर्विस खत्म हो गए, 3 महीने लॉकडाउन था तो इनकम होगी, यस और नो? यस और नो? नो। अभी रिलेशन कैसे खराब हुआ, खराब दिख रहा है ना, चाइना का सबके साथ रिलेशन कैसा दिख रहा है, चाइना का रिलेशन कैसा दिख रहा है सबके साथ, अच्छा दिख रहा है? No. सब जो कंट्रीज है, हाँ, ऑल कंट्रीज आर गोइंग टू मेंटेन द रिलेशनशिप विद चाइना? नो, नो, बिकॉज ही डू दिस एंड बिकॉज ऑफ दैट नो वन इज गोइंग टू ट्रस्ट हिम। ओके, सो द कॉजेज ऑफ ह्यूमन मैन डिजास्टर कैन बी आइदर इंटेंशनल एंड अनइंटेंशनल ह्यूमन एक्शंस। ओके, तो इसके वजह से क्या होता है कि उसने जो मैनमेड डिजास्टर होते कि इंटेंशन से किया हो अनइंटेंशन से किया हो, लेकिन उसकी इम्पैक्ट हमको हमेशा अपनी लाइफ में दिखाई देती है। फॉर एग्जाम्पल ये जो 2020 का साल होगा ना, कि हम अपना लाइफ में जब तक हम जिएंगे तब तक हम याद करेंगे, जब तक हम जिएंगे तब तक हम याद करेंगे कि हाँ 3 महीने का लॉकडाउन हो गया था, कि बाहर घर से बाहर निकलते टाइम भी डर लगता है कि सेफ है या नहीं है, सेफ्टी होगी या नहीं होगी, एम आई राइट? अभी की जो सिचुएशन है वो ऐसे ही है। ओके, देन ह्यूमन मेड डिजास्टर इमरजेंसीज कैन बी फास्ट और स्लो अटैक। ओके, द ह्यूमन मेड डिजास्टर एडमिट दैट द डिजास्टर आर कॉज्ड बाय द ह्यूमन एंड ह्यूमन मेड डिजास्टर इन्वॉल्व द एलिमेंट ऑफ इंटेंट, नेग्लिजेंस
and error or involving failure of man-made system. So whenever that human-made disaster occurs, the human will not think about that impact of this disaster. Okay, that it involves that human-made disaster involves or invite all the elements of intent, negligence, error, whatever happens, it will not be carried. It will not be cared. So this kind of happen or this kind of human disaster occurs. Okay, if for example अभी की जो situation है, जब भी हमको बताया जाता है कि mask पहनो और mask लगा के निकलो, sanitizer use करो, लेकिन कुछ लोग कि इतना casually लेते कि कुछ नहीं होता है, नहीं mask लगाते, sanitizer का use नहीं करते, तो फिर जब उनके ऊपर सिचुएशन आती है तभी उनको पता चलता है कि नहीं, अभी हमको ये सही बताया था कि मास्क का इस्तेमाल करना चाहिए. Do you understand? तो उसको हम बोलते हैं नेग्लिजेंस. एरर आ रही है फिर भी हम उसको इग्नोर कर रहे हैं. एम आई राइट? या कुछ लोगों की सोच ऐसी हो जाती है, मरने वाले तो है ही, तो ऐसे ही मरेंगे और दूसरों को भी मारेंगे, क्या फर्क पड़ता है, उतनी आबादी कम हो जाएगी. डू यू अंडरस्टैंड मैं क्या बता रही हूँ आपको? ओके, एंड लास्ट पॉइंट ये देखिए, हाइब्रिड डिजास्टर. तो हाइब्रिड डिजास्टर अकर व्हेन देयर इज अ लिंक बिटवीन मैनमेड एंड नेचुरल इवेंट्स. फॉर एग्जांपल डिफॉरेस्टेशन, फ्लड, ड्रॉट एंड वाइल्ड फायर्स. ओके, तो हाइब्रिड डिजास्टर क्या, उसका मतलब क्या हुआ, दैट हाइब्रिड डिजास्टर इज द कॉम्बिनेशन ऑफ मैनमेड डिजास्टर एंड नेचुरल डिजास्टर. फॉर एग्जाम्पल डिफॉरेस्टेशन, हाँ जंगल तोड़ करना, जितने भी जंगल है उसको काट डालो, तो जंगल कम होने की वजह से क्या होता है, फर्टिलिटी रहती है लैंड की फर्टिलिटी रहती है इतनी स्ट्रांग कि नहीं रहती है? नहीं रहती है. तो जिसकी वजह से क्या होता है, फ्लड होता है, ड्रॉट होता है, सूखापन. फ्लड को हम क्या बोलते हैं हिंदी में, क्या बोलते हैं हिंदी में उसको, बाढ़ आती है कि नहीं आती है, बाढ़ बोलते हैं ना. तो इस तरह से बाढ़ नहीं आती, तो एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं जिसके इम्पैक्ट हमको हर जगह हमको दिखाई देती है. वाइल्ड फायर्स, जंगल को आग लगा देना, वाइल्ड फायर्स. तो उसकी वजह से क्या होता है, ये सब हमको प्रॉब्लम फेस करने पड़ते हैं. प्रॉब्लम हमको कैसा करना पड़ता है, फेस करना पड़ता है. सो डू यू अंडरस्टैंड दिस पॉइंट ऑल ऑफ यू? यस. Do you understand this point, all of you? Okay. आगे आपके मोबाइल स्क्रीन पे पहले से ये 10 नंबर की स्लाइड है, स्क्रॉल करके देखिए. जो पॉइंट आपको समझ में नहीं आ रहा है मैं आपको बाद में समझाती हूँ. देखिए जरा कौन सा पॉइंट समझ में नहीं आ रहा है, जल्दी देखिए. कोई पॉइंट समझ में नहीं आ रहा है तो फिर से देखते हैं. देखिए जल्दी से देखिए. देखिए जल्दी, देख रही है, सब कुछ समझ में आ रहा है. आगे बढ़े, shall we go ahead? Yes, ma'am. Okay. Next point देखिए. तो अभी डिजास्टर के इम्पैक्ट कौन सी जगह पे हमको दिखाई देते. देर आर फोर इफेक्ट्स, दैट फिजिकल, सोशल, साइकोलॉजिकल एंड पॉलिटिकल. कितने इफेक्ट दिखाई देते हैं हमको, चार इफेक्ट दिखाई देती है. तो डिजास्टर, व्हेनेवर द डिजास्टर अकर्स, देन व्हाट हैपन नेक्स्ट, दैट इज द क्वेश्चन. व्हाट हैपन नेक्स्ट, अभी आप सोचिए कि आपका घर है, अभी हम जैसे अभी हमने बहुत बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस किया 3 जून को. ओके,
तो थोड़ा सा साइक्लोन जैसा आया था। साइक्लोन स्पीड कितना था वो पता नहीं, पता है आपको स्पीड कितना था? स्पीड कितना था पता वन है? कितना था स्पीड? नहीं पता है शायद। जो अभी का जो स्पीड, जो अभी का जो साइक्लोन था उसका शायद स्पीड होगा 70 to 80। जो मुंबई मुंबई में आने वाला था, तो मुंबई से गुजरते गुजरते रत्नागिरी, ये रत्नागिरी के जो स्टेट है कि वहां से गुजरते गुजरते सभी जो छोटे मोटे गांव है, शहर है, सबको नुकसान पहुंचा के गया। तो आप देख, आपने देखा होगा कि कैसे जो नुकसान हो रहे, कि कैसे पेड़ पड़ रहे हैं, कैसे जो खंबे हैं, हाँ बिजली के खंबे कैसे पड़ रहे हैं। तो बिजली के खंबे पड़ रहे हैं, पेड़ पड़ रहे हैं, जो हम क्या बोलते हैं कि घर टूट रहे हैं, तो उसको उसकी इम्पैक्ट ज्यादा से हमको कहाँ पे दिखाई दे? तो वो फिजिकल है तो उसको रिपेयरमेंट में देर लगेगी, पर लेकिन उसके सोशल इम्पैक्ट भी दिखाई देती है कि नहीं दिखाई देती है? दिखाई देती है कि नहीं दिखाई देती? अभी अभी का जो टाइम है कि हर जगह से इंसान परेशान हो रहा है, हर जगह से इंसान परेशान है। अभी हमारे यहाँ पे भी ये साइक्लोन आके गया, तो एक तो पैसा नहीं था हाथ में, था लॉकडाउन, था लॉकडाउन होने के बावजूद भी थोड़ा बहुत मार्केट जब ओपन हुआ तो इतना मार्केट में आपने पॉपुलेशन देखा क्या कि हाँ जो जीवन जरूरत की जो चीजें हैं लोग अब अभी अभी के टाइम में वो वही खरीद रहे हैं। डू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग? यस मैम, ओके सुनिए यस मैम। ध्यान से, क्योंकि जब अपना ज्यादा सुनेंगे तभी आपको पॉइंट आपको मिलेंगे कि फॉर एग्जांपल जो अभी जीवन जरूरत की चीजें हैं कि खाना पीना, ओके फिर जो जीवन जरूरत की अभी जो चीजें हैं उस पे ही हम डिपेंड है। उस टाइम में बिजली की जरूरत थी, उस टाइम पानी की जरूरत थी, तो पानी भी नहीं था, पानी भी नहीं था ना शायद हमारे यहाँ पे? पानी भी था क्या? सभी रिसोर्सेस से बंद हो गए थे, पानी था क्या? पानी था सबके ना घर में, नल नल होंगे तो नल में पानी आता था। जब ये इंसिडेंट हैपन हुआ, साइक्लोन आया था, तब सबके घर में पानी था क्या? कीर्ति, साइमा, पानी था? नहीं नहीं था। ओके तो तभी एक हमारी जो सोचने की जो कैपेसिटी है, तो फिर कैसे अब ये कैसे होगा? यहाँ पे अभी घर गिर गए हैं, यहाँ पे पेड़ गिर गए, तो इंसान मिलते थे साफ करने वाले, उठाने वाले मिलते थे? मिले थे उस टाइम कि चलो आपने कॉल किया है और वहां पे दूसरे दूसरे 2 मिनट में या 5 मिनट में इंसान हाजिर है, वहां पे प्रेजेंट है, ऐसा था? ऐसा था नहीं नहीं था। तो इतना ज्यादा नुकसान हुआ, आपने कभी सोच, हमने कभी सोचा भी नहीं कि इतना ज्यादा पत्रे उड़ रहे थे, हमने सोचा भी नहीं कि इतना और नुकसान, कि जो उसकी जो रिक्वायरमेंट होती है कि बाबा जो इंसान वो काम करने वाला इंसान होता है, तो सबको जैसे हम फॉर एग्जांपल किसी चीज के लिए हम पहले से कतार में खड़े रहते हैं, उस टाइम वैसे ही सबकी सिचुएशन थी। कुछ लोगों ने तो अपना घर का सोना सब कुछ बेच के अपने घर की रिपेयरमेंट करवाई, ये सिचुएशन आके खड़ी हो गई थी। तो वो सिचुएशन, वो फिजिकल जो थी इम्पैक्ट कि घर का घर पूरा गया, फिर साइकोलॉजिकल इफेक्ट थी, अभी ये कैसे होगा, घर कैसे चलेगा, अभी इसका क्या करेंगे, वो साइकोलॉजिकल इफेक्ट हुई। फिर सोशल इफेक्ट कि हाँ अभी समाज में किसके पास हम पैसा मांगेंगे, क्योंकि उस टाइम सभी को पैसे की जरूरत थी। एम आई राइट? उस टाइम सभी को पैसे की जरूरत यस थी कि मैम। नहीं? तो किसी के पास पैसा मांगेंगे आप? किस टाइम किसके पास पैसा मांगेंगे कि हमें इतना पैसा दे? कि हम किसी से मांग भी नहीं सकते, अगर मांगा तो उसने मदद भी किया या नहीं उस पर डिपेंड, क्योंकि उसकी सिचुएशन क्या हमको पता है? क्या उसकी सिचुएशन क्या है हमको पता है? उसकी नो मैम। सिचुएशन नहीं पता है, क्योंकि सभी की सिचुएशन उस टाइम एक जैसी ही थी। मार्केट भी बंद था, तो क्या होगा, क्या होगा? इकोनॉमिक इकोनॉमिक हम क्या बोलते हैं, कैपेसिटी स्ट्रांग होगी या वीक थी? स्ट्रांग थी या वीक थी? सबकी वीक थी। ओके तो अभी हम देखते हैं फिजिकल इंजरी। जनरली द सेवरल पीपल गेट इंजर्ड बाय द अर्थक्वेक, फ्लड एंड साइक्लोन। फॉर एग्जांपल इन 2001 अर्थक्वेक इन गुजरात, अबाउट आई थिंक 5 लाख पीपल इंजर्ड।
एंड इन 1993 देयर वाज अ अर्थक्वेक इन लातूर, तो ओवर 30,000 पीपल वर इंजर्ड. ओके, तो ये फिजिकल इफेक्ट में फिजिकल इंजरी, कि अगर किसी का फिजिकल इंजरी हो जाता है तो उसको हम रिकवर शायद कर भी नहीं सकते. फॉर एग्जांपल कि किसी का पैर गया, किसी का हाथ गया, तो आप आर्टिफिशियल लगाने के लिए भी उसके लिए पैसा चाहिए. पर वो नेचुरल जो होता है वो नेचुरल का नेचुरल ही रहता है, उसको कितना भी आप आर्टिफिशियल लगा दे तो हाँ आपको सपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन जो नेचुरल होता है तो उसका जगह कोई नहीं ले सकता. कि फॉर एग्जांपल जो 2001 में अर्थक्वेक आया था, भूकंप आया था गुजरात में, तो उसमें बहुत सारे लोग इंजर्ड हो गए या मर भी गए. ये पूरा का पूरा जो डाटा दिया है तो वो सही डाटा होगा या नहीं उसका हम बता नहीं सकते, लेकिन उसके आगे पीछे ये जरूर होगा, ये डाटा हमको दिया गया है. कि दूसरा है 1993 में लातूर में एक अर्थक्वेक आया था, भूकंप आया था, तो उसमें 30,000 लोग इंजर्ड हो गए. तो अभी 30,000 उस टाइम का सही का डाटा होगा या नहीं, या 30,000 से ज्यादा होगा, कम नहीं होगा, 30,000 से ज्यादा होगा. तो ये जब ये डाटा मिलता है तो हमको बहुत दुख होता है कि कितने लोग मर गए, MRI, या कितने लोग इंजर्ड हो गए. तो उनको सही में उतनी मेडिकल फैसिलिटी मिलती है या इमरजेंसी हेल्प मिलती है, या उसका हम इमेजिनेशन नहीं कर सकते. दूसरा है डेथ. द डिजास्टर लाइक अर्थक्वेक, फ्लड, ड्रॉट एंड साइक्लोन स्टोन रिजल्ट इन द डेथ ऑफ सेवरल पीपल. कि जैसे जब भी ये हम बोलते हैं नैसर्गिक घटनाएं घटती है, तो उसकी वजह से बहुत लोग मारे जाते हैं. फॉर एग्जाम्पल इन इंडिया द हाइएस्ट डेथ टॉल वॉज रिकॉर्डेड इन 1969 पेमाइन इन बेंगल. कि जब साइक्लोन आया था बंगाल में 1969 में, तो उस टाइम बहुत सारे, उस टाइम ये सबसे ज्यादा वो रैंक था कि जब सबसे ज्यादा लोग इंडिया में मर गए थे. अबाउट 10 मिलियन पीपल डाइड इन दिस फेमाइन. तो साइक्लोन में 10 मिलियन पीपल मर गए थे. साइक्लोन इन 1970 इन वेस्ट बंगाल किल्ड 5 लाख पीपल. ये आपको एक नंबर दिया गया, आपको समझ में आ रहा है. More than 15,000 lost their lives in 1991 cyclone in Orissa. तो ओडिशा में भी एक साइक्लोन आया था 1999 में, तो जिसकी वजह से 15,000 लोगों से भी ज्यादा उन्होंने अपना घर गंवा दिया था, अपनी जान गंवा दी थी. तो ये 15,000 तो मैंने जैसे अभी बोला कि पर्टिकुलर वो डाटा नहीं होगा, लेकिन उससे ज्यादा लोग मर चुके होंगे. तो डू यू अंडरस्टैंड? Do you understand? Yes, ma'am. Okay. अभी का जो डाटा मिल रहा है, फॉर एग्जाम्पल COVID-19 का डाटा मिल रहा है हमको, तो सही आपको क्या लगता है कि सही में ये सही डाटा हमको मिल रहा है? COVID-19 की वजह से कितने लोग मर रहे हैं, ये पाकिस्तान में कितने लोग मर रहे हैं, चाइना में कितने लोग मर रहे हैं, तो उन्होंने अपना सही डाटा दिया होगा या न्यूज में बताते सही डाटा दिया होगा? कोई भी कंट्री का साइड नहीं, क्योंकि उसको बैर करने की जो हमारी कैपेसिटी है वो अभी खत्म हो चुकी है. तो शुरुआत में जैसे हम सबकी जनरल में बात करें तो न्यूज हम सभी देखते थे, MRI सभी देखते थे. अभी